अस्सलाम वालेकुम। ये हायर की वॉशिंग मशीन हम चेक करने के लिए आए हैं। ये आपके सामने हम इसको चेक कर रहे हैं। तो इसमें जो फॉल्ट निकला है वो आप देख सकते हैं कि इसका जो ड्रेन का जो वायर है वो चूहे ने कट किया हुआ था, जिसकी वजह से जो है पानी ड्रेन नहीं हो रहा था। तो आप पूरी वीडियो देखिएगा ताकि आपको पता चले कि फॉल्ट किस तरीके से जो है हम हल करते हैं।